हमें भी लोगों ने पहले ऐसे ही बोला था भाई कि तुमसे कभी नहीं होगा और तुम ये कभी नहीं कर पाओगे, लेकिन मैंने मेहनत करना नहीं छोड़ा। रेगुलर लगे रहे भाई, ताकि एक ना एक दिन हम इनमें ज़रूर कामयाब होंगे। और अभी तक लगे हुए हैं, जब तक पूरी कामयाबी नहीं मिलती जब तक लगे रहेंगे भाई। और आप भी कभी जीवन में हार मत मानना भाई, क्योंकि अगर आपने हार मान ली ना तो याद रखना कि आपकी फैमिली का आपके अलावा कोई नहीं होगा इस जीवन में भाई। कोई साथ नहीं देता, ताकि आप रहोगे तो पूरी दुनिया है आपके परिवार के लिए, नहीं तो कोई मतलब नहीं। इसलिए जी जान लगा के मेहनत करो ताकि एक दिन सक्सेस हो जाओ।